पर मैंने 2 पॉलीथीन लिया है दोस्तों, और पॉलीथीन ये देखिए मैंने इस तरीके का लिया है जो अच्छा क्वालिटी का होता है, जिसमें पापड़ आते हैं या दाल आते हैं या चीनी आती है। कोई भी खाने पीने का चीज़ दोस्तों जो पैक होकर हमारे घर में आता है उसका पॉलीथीन का आपको इस्तेमाल करना है, क्योंकि ये सारी जो प्लास्टिक होती है दोस्तों थोड़ा अच्छा क्वालिटी का होती है, तो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और इस्तेमाल करने से पहले आपको इसे पानी से अच्छी तरीके से धो लेना है, ताकि इस पे जो भी धूल डस्ट हो अच्छी तरीके से साफ़ हो जाए, क्योंकि हाइजीन मेंटेन भी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। अगर इस तरीके का पॉलीथीन आपके घर में नहीं है तो इस तरीके का जो पतला वाला पॉलीथीन आता है इसका इस्तेमाल आप तो जहाँ तक करिएगा कि ना ही करें। अगर आपको करना पड़े दोस्तों तो इस तरीके का जो सफ़ेद रंग का आता है पॉलीथीन पतला वाला, इसका ही इस्तेमाल करें। इसमें जो कलरफुल आते हैं पॉलीथीन दोस्तों, जैसे हरा, नीला, काला, पिंक, इस तरीके का कलरफुल पॉलीथीन बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका जो कलर होता है दोस्तों ट्रांसफ़र हो जाता है, किसी भी खाने पीने की चीज़ में लग जाता है। तो ये ध्यान आपको ज़रूर रखनी है। तो यहाँ पर जो मैंने पॉलीथीन लिया है इसे पानी से अच्छी तरीके से धो लिया है। अब इसे चारों तरफ से काट करके मैंने इसे अलग कर लिया है, 2 पार्ट में बांट लिया है। ये देखिए आपको क्या करना है, नीचे का ये जो पार्ट होता है इसे काट कर निकाल देना है। ऊपर का भी जो ये पार्ट होता है इसे भी आपको निकाल देना है, और दोनों साइडों को काट करके अलग कर देना है। इससे ये 2 पार्ट में बट जाता है। तो यहाँ पर ये अलग अलग 4 पॉलीथीन मैंने तैयार कर लिया है, अलग अलग करके। आप ये देखिए 4 हुआ पॉलीथीन। तो इसी तरीके से आपको 2 पॉलीथीन ले करके काट लेनी है। अब मैंने इसे धोया है तो कपड़े से इसे मैं अच्छी तरीके से पोंछ लूँगी, ताकि पानी जो है सूख जाए, और इसे मैं पंखा के नीचे रखकर थोड़ा सा सुखा लूँगी। उसके बाद आपको मैं बताती हूँ कि इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है। दोस्तों ये छोटे छोटे टिप्स होते हैं लेकिन बड़े काम के होते हैं। ये हमारे मुश्किल कामों को बहुत ही आसान बना देते हैं। इनमें से कोई भी टिप्स दोस्तों आपको यूजफुल लगे तो एक लाइक करके मुझे मोटिवेट ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों मेरा जो पॉलीथीन था सूख गया है। अब मैंने यहाँ गूंदे हुए आटे का 5-6 लोई बनाकर तैयार कर लिया है, और यहाँ पर लिया है मैंने चकला। आप चाहें तो डायरेक्ट जो किचन काउंटर टॉप होता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, चकले पर थोड़ा सा आटा, सूखा हुआ आटा को डाल लेना है। अब ये जो लोई है दोस्तों हल्का सा चपटा इसे कर लीजिए, और इस पर भी आटा लगा कर रख लीजिए। उसके ऊपर आपको एक पॉलीथीन रख लेना है जैसा मैंने रखा है। फिर आपको क्या करना है, दूसरा जो लोई है उसमें भी आटा लगा करके, और जो लोई है उसको हल्का सा चपटा करके ही रखना है। आप देख पा रहे होंगे मैंने यहाँ दूसरा जो पॉलीथीन था उसका भी इस्तेमाल कर लिया है। अब यहाँ पर तीसरा जो लोई है उसे भी मैं आटा लगा कर रख दूँगी। इसी तरीके से दोस्तों जितने भी आपके पास लोई हैं और पॉलीथीन है उसका इस्तेमाल कर लीजिए और लोई को रख लीजिए। मैंने यहाँ सारे 5 लोई का इस्तेमाल किया है, यानी कि यहाँ पर मैं 5 रोटियाँ एक साथ बेल करके तैयार करने वाली हूँ दोस्तों, और बिना बेलन के। जिनको भी दोस्तों बेलना रोटी बनाना झंझट लगता है, इस ट्रिक का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। खास करके उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत यूजफुल होने वाला है जो लोग बैचलर है, बाहर रहते हैं, अपना जॉब करते हैं या फिर पढ़ाई करते हैं। उनको खाना बनाने के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और बाहर का भी खाना खा नहीं पाते हैं, तो उनके लिए ये ट्रिक बहुत ज़्यादा यूजफुल है। आपको क्या करना है दोस्तों, सारे लोई को रख दीजिए, और इस तरीके से एक जो भारी वजन वाला थोड़ा थाली होता है दोस्तों, आप देख लीजिएगा आपके घर में जो भी वजन वाला थाली हो उसका इस्तेमाल करना है। अब आपको क्या करना है, लोई के ऊपर थाली को इस तरीके से रख करके आपको हल्का सा प्रेस करते हुए अपने हाथों को इस तरीके से घुमाना है, और हल्का दबाते हुए आपको घुमाना है, ताकि जो लोई है बढ़ता जाए और ये रोटी का आकार ले लेता है। इसी तरीके से आपको चारों तरफ से प्रेस बराबर करना है, चारों तरफ बराबर दबाइएगा, तभी इस तरीके से सुंदर सुंदर पतला रोटी बन करके तैयार हो जाएगा। दोस्तों मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट कर लिया था ताकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो। इसमें बिल्कुल भी समय नहीं लगता है दोस्तों, कुछ ही सेकंड में आप
5 से 6 रोटी बेल करके तैयार कर सकते हैं, वो भी बिना बेलन के। एकदम सुंदर सुंदर पतली रोटियां दोस्तों। और ये देखिए, ये जो पॉलिथीन था दोस्तों, थोड़ा सा इस टाइप के था, आप देख पा रहे होंगे। तो इस तरीके का जो पॉलिथीन है, थोड़ा कोशिश करिएगा कि इसका इस्तेमाल ना करें। इस तरीके से रोटी पर थोड़ा सा दबाव पड़ जाता है, लेकिन कोई बात नहीं है। ये रोटी भी बिल्कुल सुंदर फूली फूली बनी थी। तो यहाँ पर मैं 2 रोटियाँ निकाल लिया है। अब मैं दूसरे थाली में निकालूंगी ताकि ये मेरी मेहनत बेकार ना जाए, रोटी खराब ना हो। तो इसी तरीके से आपको भी रोटी को अलग अलग निकाल कर रखना है, ताकि रोटी बिल्कुल चिपके नहीं। एक पर एक आप रख देंगे तो रोटी चिपक जाएगी, और फिर जब आप तावा पे पकाने के लिए ले जाएंगे उस समय आपको दिक्कत आएगी। तो ये देखिए, ये सबसे नीचे वाली रोटी है, इस पर दबाव ज़्यादा पड़ा है, तो ये थोड़ा ज़्यादा बड़ी हो गई है और पतली भी हो गई है। तो कोई बात नहीं है, रोटी बहुत सुंदर बेल करके तैयार हुई है दोस्तों। अभी मैं आपको इसे पका कर भी दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने तवा को धोया हुआ है दोस्तों। तो यहाँ पर मैं आपको एक ट्रिक और बताती हूँ। जब भी आप तवा के धोते हैं दोस्तों, तो रोटी बनाने से पहले इसमें थोड़ा सा सरसों तेल आप ज़रूर घस लीजिए। इससे जो रोटी है ना दोस्तों, तवा पर बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, और रोटी तवे पर बहुत अच्छी तरीके से छलकता है, और रोटी फूली फूली बनती है। आपने देखा होगा, जब भी आप तवा को धोते हैं तो रोटी चिपकने लगता है। तो इस ट्रिक का आप इस्तेमाल करके देखिएगा, रोटी बिल्कुल भी तवा पर चिपकेगा नहीं और ख़राब नहीं होगा। तो ये देखिए, यहाँ पर पहला रोटी है जो एकदम फूली फूली बनी है, और कितना सुंदर रोटी बनी है दोस्तों। इसी तरीके से आप इस ट्रिक का इस्तेमाल करके फूली फूली एकदम रोटी पुल्का बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक रोटी और मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ, और ये देखिए, आपने देखा रोटी कितनी अच्छी तरीके से तवा पर छलक रही है दोस्तों। तो ये जो सरसों तेल मैंने घासा है तवा पर, उसका कमाल है। तो इसी तरीके से जब भी आप तवा को धोते हैं, आप तेल घास लीजिए तवा पर। और ये देखिए, मैंने यहाँ 5 रोटी को बना लिया है। इनमें से कोई भी टिप्स यूजफुल लगा होगा दोस्तों तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नए वीडियो